अब ये देखो, ये टाइगर है ना, ये कहाँ पे रहेगा? ये जंगल है ना। हाँ, प्लेस यहाँ पर रखिए इसको, पुट इट डाउन। ओके, ये स्नेक है, स्नेक को ये रखे ना अपने फार्म हाउस में। कहाँ रखेंगे इसको? जंगल में। स्नेक कहाँ रहता है? जंगल में। तो ये रैबिट कहाँ रहता है? रैबिट को फार्म हाउस में रखेंगे हम, क्योंकि इससे हमें फर मिलता है ना। ये देखो, जिराफ कहाँ रहता है? जिराफ कहाँ रहता है? फॉरेस्ट में। कहाँ रहता है? फॉरेस्ट में। ये देखिए ज़ेब्रा, ज़ेब्रा कहाँ रहेगा? फॉरेस्ट में। कहाँ रहेगा? ये देखो लाइन, लाइन तो जंगल का राजा होता है ना, तो कहाँ रहेगा? जंगल में रहेगा। ठीक है। कैमल कहाँ रहेगा? फार्म हाउस में रखेंगे हम इसको। ठीक है, क्योंकि ये हमारे रोड जो वो खाता है। और गोट कहाँ पे रहेगी? फार्म हाउस में, है ना, क्योंकि गोट में मीट भी देती है ना। ये देखिए पिग, पिग भी फार्म हाउस में रखेंगे हम, क्योंकि इससे हमें क्या मिलता है? मीट। हैन, हैन क्या देती है हमें? अंडे। तो इसको हम कहाँ रखेंगे? फार्म हाउस में रखेंगे। शीप को कहाँ रखेंगे? फार्म हाउस